गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम लोग का सब्जेक्ट साइंस क्लास 5 चैप्टर नंबर 2 पढ़ेंगे हम लोग। डिफरेंट लाइफ स्टाइल ऑफ एनिमल। सभी एनिमल का क्या होता है, लाइफ स्टाइल अलग अलग होता है पढ़ने के लिए, ठीक है ना। उसमें से क्या है, हैबिटेट एंड एडेप्टेशन, मूवमेंट ऑफ एनिमल्स एंड माइग्रेशन पढ़ेंगे आज। चलिए, इसको भी बोलता है मैं आई लिव इन डिजर्ट। डिजर्ट में कौन सा जीव रह सकता है, कैमल। क्या डिजर्ट में वहाँ पर क्या होता है, पानी की मात्रा बहुत कम होती है, क्या सभी जीव वहाँ रह सकते हैं, नहीं रह सकते। इसीलिए क्या कहता है, प्रोपर क्षेत्र में क्या होता है, तो सुटेबल जो एनिमल अपने आप को उस इन्वायरमेंट में ढाल सकता है, सिर्फ वही वहाँ पर रह सकता है। चला के पढ़ते हैं क्या होता है। हमारे दे आर मिलियंस ऑफ एनिमल्स ऑफ द अर्थ। हमारे अर्थ पर बहुत सारे एनिमल्स है ना। अब बताओ इन्वायरमेंट क्या है। The surrounding in which all animals live and grow is called its environment। देखिए, जो कोई भी जीव के आसपास जो भी वस्तु होता है उस एनिमल के लिए क्या हो गया, वो इन्वायरमेंट हो गया। जैसे कि हम लोग हैं, हम लोगों के लिए क्या इन्वायरमेंट हो गया, हम लोग के लिए लैंड, वाटर, एयर, आसपास जितनी वस्तु है जो हमारे डेली नीड को फुलफिल करते हैं, वो क्या हमारे लिए इन्वायरमेंट हो गया। अब इन्वायरमेंट हो गया, अब हो तो हैबिटेट। हैबिटेट अगर होता क्या है, द प्लेस वेयर एनिमल लाइव ईट ग्रो एंड प्रोड्यूस, इट इज कॉल्ड हैबिटेट। ऐसा जब कोई एनिमल उस इन्वायरमेंट में रहता है जहाँ पर उसको भोजन मिल सके, वहाँ पर सर्वाइव कर सके, उसको बोलते हैं हैबिटेट बोलते हैं। जैसे कि कैमल क्या है, कैमल ऐसा जानवर है जो कम पानी मौसम में भी अपना लाइफ को सर्वाइव कर सकता है। वहाँ पर सभी चीज़, जैसे एलिफेंट वहाँ पर सर्वाइव नहीं कर सकता है, क्योंकि एलिफेंट को तुरंत ज़्यादा मात्रा में पानी चाहिए। तो एनिमल के लिए हैबिट क्या हो गया, डिजर्ट हैबिटेट में नहीं आ पाएगा वहाँ। उसके लिए कैमल का हैबिटेट क्या होगा, डिजर्ट एरिया हो जाएगा। उसके बाद है इन्वायरमेंट पढ़ लिए, हैबिटेट पढ़ लिया, और पढ़ेंगे एडेप्टेशन। एडेप्टेशन होता क्या है, देखिए कोई भी जीव को क्या होता है, अपने इन्वायरमेंट में सर्वाइव करने के लिए उसमें क्या होता है, कुछ बदलाव की जरूरत पड़ती है। जैसे कि कुछ टेम्परेचर हो गया, टेम्परेचर है, रैन है, और बहुत कुछ चीज़ है। द प्रोसेस ऑफ अडेप्ट देमसेल्फ इन देयर सराउंडिंग इज कॉल्ड एडेप्टेशन। जब कुछ अपने जीवन को बचाने के लिए उस वातावरण में खुद को ढालती है, उसी को बोलते हैं एडेप्टेशन बोलते हैं। जैसे कि कैमल क्या होता है, पानी बहुत कम मात्रा में होता है डिजर्ट में। वो क्या करता है, एक ही बार पानी पी कर अपने आप में क्या करता है, स्टोर कर लेता है। क्या उसके पास क्या हो गया, एडेप्टेशन हो गया, खुद को ढालने के लिए उस स्थिति में। आप पढ़ेंगे मूवमेंट ऑफ एनिमल्स। देखिए मूवमेंट क्या है, जानते हैं लिविंग बींग्स में एनिमल्स क्या होता है, मूव करते हैं। लिविंग बींग्स से प्लांट मूव नहीं करते, लेकिन एनिमल क्या करते हैं, मूव करते हैं। देखिए द एबिलिटी ऑफ मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस क्या करता है, लोकोमोटिव कहलाता है। लोकोमोटिव क्या होता है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो जाने के जो मोशन हुआ उसी को बोलते हैं लोकोमोटिव। अब मूवमेंट इन फिश मूवमेंट क्या होता है, फिश का बॉडी का एकदम स्ट्रीमलाइन बॉडी होता है ऐसे, ताकि वाटर को क्या कर सके, वाटर को आसानी से पार कर सके, चीर सके, है ना। उसको हेल्प कौन करते हैं, फिन्स। जो जितने भी फिन्स होते हैं उसको पानी में को डायरेक्शन देने में और मूवमेंट में इसको हेल्प करते हैं। अब इंसेक्ट, जितने भी इंसेक्ट है उनमें क्या है, उनके पास क्या होता है, 2 or 3 पेयर्स उनके पास लेग होता है, लेग होते हैं, उनके पास विंग्स होते हैं, है ना। अब इस देखिए हाउस फ्लाई के बारे में पढ़ते हैं। उनका विंग्स क्या होता है, ऊपर आउटर में क्या होता है, स्केली होता है। बोथ विंग्स आर लेग्स अटैच विद टू स्केलेटन मींस जब बाहरी आवरण, यहाँ देख रहे होंगे आप, क्या होता है स्केलेटन है, इसका हड्डी क्या है, बोन्स क्या है, बाहर की तरफ है ना। जुड़े होते हैं जो कि उनको विंग्स को बहुत ही स्ट्रॉन्ग फील करवाते हैं और आसानी से उड़ पाते हैं। अब मूवमेंट एम्फीबियन क्या होता है, एम्फीबियन बाहर में क्या लंग से, एम्फीबियन में जो ऐसा जीव जो पानी में और वाटर में दोनों, वाटर में और लैंड पर दो जगह खुद को सर्वाइव कर सकते हैं, उसको बोलते हैं एम्फीबियन बोलते हैं। एम्फीबियन जैसे देखिए फ्रॉग क्या है, वाटर के अंदर में स्किन के थ्रू सांस लेता है और लैंड पर लंग्स के थ्रू। अब मूवमेंट ऑफ रेप्टाइल क्या करता है, रेंगते हैं, जैसे कि टर्टल हो गया, क्रोकोडाइल हो गया, स्नेक हो गया, लिजर्ड, इसका क्या करते हैं, रेंगते हैं, है ना। इनका क्या होता है, आउटर बॉडी क्या होता है, स्केली होता है, हार्ड होता है ना।
short limbs too much. The lizard and crocodile have used their short limbs and stomachs to crawl on the ground. तो ग्राउंड को कूल करने के लिए करते हैं, अपने छोटे छोटे पैरों का यूज़ करते हैं. मूवमेंट इन मैमल्स. अब कहते हैं कुछ मैमल ऐसे मूवमेंट इन मैमल्स पढ़ेंगे. मेनी एनिमल्स हैव 4 लिम्स. क्या होता है मेनी मैमल्स, क्या होता है 4 लिम्स होता है ना. उसके और पीछे क्या होता है हिंड लिम्स होता है, जो उनको मूवमेंट करने में हेल्प करता है. और डेली यूज में जैसे कि भोजन करने में, किसी को हंट करने में क्या करता है, उनको हेल्प करता है. हॉर्स एंड शिप वॉक ऑन द 4 लिम्स. उनके पास क्या होता है, हॉर्स के पास 4 लिम्स होता है. हॉर्स और शिप के पास. मोंकी या कंगारू यूज टू 4 लिम्स टू होल्ड थिंग्स एंड स्टैंड ऑन द लिम्स. क्या करता है मंकी अपना 4 लिम्स का यूज़ किसी को पकड़ने में और खड़ा होने के लिए हिंड लिम्स का यूज़ करता है. और मूवमेंट इन बर्ड क्या होता है, बर्ड का भी बोन बॉडी इस तरह स्ट्रीमलाइन होता है. स्ट्रीमलाइन मीन्स जिसको मूवमेंट में हेल्प करे, मूवमेंट को हेल्प करे. और जैसे कि वाटर के अंदर में क्या होता है, फिश का बॉडी स्ट्रीमलाइन होता है. वाटर को क्या करता है, आसानी से चिरते हुए आगे जाता है. उस तरह क्या होता है, बर्ड का भी बॉडी स्ट्रीमलाइन होता है, जिससे एरोप्लेन की तरह. इसमें क्या करता है, हवा को आसानी से बिना ज़्यादा अवरोध की आगे तक भाग जा पाता है. इसके बाद क्या होता है, बर्ड के पास होलो बोन होता है, जो कि हल्का होने के कारण उनको उड़ने में, और विंग के कारण उनको उड़ने में क्या होता है, उड़ने मूवमेंट में फ्लाई करने में हेल्प करता है. बर्ड कैन फ्लाई इन द एयर बाय द फ्लैपिंग देयर विंग्स. सम बर्ड्स लाइक देर आर सम बर्ड्स विच कैन नॉट फ्लाई. देखिए बर्ड तो उड़ते हैं, बर्ड का बॉडी स्ट्रीमलाइन होता है, लेकिन कुछ बर्ड ऐसे हैं जिनका वेट ज़्यादा होने के कारण और विंग्स वीक होने के कारण क्या होता है, नहीं हो पाता. जैसे कि शुतुरमुर्ग हो गया, पेंगुइन है ना, ये सब क्या करते हैं, नहीं उड़ पाते हैं. और माइग्रेशन देखिए, जब कोई जीव बड़े पैमाने पर एक स्थान से दूसरे स्थान पर अपने पर्यावरण में हो रही कमी कारण, पर्यावरण में बदलाव के कारण, जब वहाँ रहने लायक पर्यावरण नहीं होता है, उस जगह से क्या करते हैं, दूसरी जगह जाते हैं. जैसे कि देखिए, मान लीजिए कि भाई चाइना में जो कोरोना वायरस अभी आया हुआ है, अगर कभी ख़त्म नहीं होता, हमेशा बढ़ते जाता, उसे कंट्रोल नहीं किया जाता, तो तब क्या होता है, वहाँ सभी लोग क्या करते हैं, एक ही साथ सभी लोग क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर जाते हैं जहाँ पर कोरोना वायरस का असर नहीं होता. तो उसी को बोलते हैं. देखिए, जब कोई जीव जहाँ जिस वातावरण रहता है, उस वातावरण में कोई किसी कारणवश उस वातावरण में उस जीव के रहने लायक जब नहीं होता है, उस वातावरण को छोड़कर दूसरी जगह पर रहने लायक जगह पर जाता है, उसी को बोलते हैं माइग्रेशन बोलते हैं, है ना. द मिग्रेटिव फिश लाइक ईल्स स्पेंड देयर लाइफ इन द रिवर, है ना. साइबेरियन मलय रॉक डक इंडियन ड्यूरिंग द साइबेरियन बर्ड जो देखिए, साइबेरियन बर्ड जो है साइबेरिया से हमारे इंडिया में आती, क्योंकि वहाँ के वातावरण कुछ मंथ के लिए उसके लिए रहने लायक नहीं होता, इसलिए हमारे इंडिया में चला आता है. अब नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे हम लोग ब्रीथिंग प्रोसेस इन एनिमल.